गांव का नाम था सोनपुर। यह गांव शहर की चकाचौंध से बहुत दूर, खेतों और पेड़ों के बीच बसा हुआ था। इसी गांव में रहता था रामनाथ, एक साधारण सा लेकिन मेहनती किसान। उसके पास ज्यादा जमीन नहीं थी, बस 3 बीघा खेत और एक पुराना सा मिट्टी का घर। रामनाथ का दिन सूरज उगने से पहले शुरू होता। अंधेरे में ही वह उठ जाता, अपनी पत्नी सरस्वती के बनाए सूखे रोटी प्याज खाकर खेत की ओर चल पड़ता। उसके हाथ खुरदरे थे, चेहरे पर झुर्रियां थीं, लेकिन आंखों में मेहनत की चमक थी। उस साल बारिश समय पर नहीं हुई, खेतों की मिट्टी फटने लगी, गांव के तालाब सूख चुके थे। कई किसान मायूस होकर शहर जाने की तैयारी करने लगे, लेकिन रामनाथ हर सुबह खेत की मेड़ पर बैठकर मिट्टी को छूता और कहता, माँ, तू मुझे कभी खाली हाथ नहीं लौटाएगी। सरस्वती अक्सर चिंता में रहती। उनका बेटा मोहन पढ़ाई में अच्छा था, लेकिन स्कूल की फीस भरने के पैसे नहीं थे। एक रात सरस्वती बोली, अब क्या होगा, फसल नहीं हुई तो घर कैसे चलेगा? रामनाथ ने धीमी आवाज में कहा, जब तक सांस है मेहनत बाकी है। उसने गांव के पुराने कुएं से पानी निकालकर खेत सींचना शुरू किया। दिन रात मेहनत करता रहा। धूप में उसका बदन जल जाता, हाथ छिल जाते, पर उसने हार नहीं मानी। लोग हंसते थे, सूखी जमीन में क्या उगाएगा? लेकिन रामनाथ मुस्कुराकर चुप रह जाता। एक दिन अचानक आसमान में काले बादल छा गए, तेज हवा चली और फिर बारिश। रामनाथ बारिश में भीगता हुआ खेत की ओर दौड़ा। वह मिट्टी को हाथों में लेकर रोने लगा। यह खुशी के आंसू थे। कुछ ही दिनों में खेत में हरी हरी कोंपलें निकल आईं। पूरा गांव देखने आने लगा। सरस्वती की आंखों में भी उम्मीद लौट आई। मोहन खुशी खुशी बोला, बाबा, हमारी फसल उग आई। समय बीता और फसल लहलहाने लगी। जब कटाई का समय आया तो रामनाथ ने पहली बार अपने जीवन में भरपूर अनाज देखा। मंडी में उसकी फसल अच्छे दाम में बिकी। उसने सबसे पहले बेटे की फीस भरी, फिर घर की मरम्मत करवाई। एक दिन गांव के स्कूल में समारोह था। मोहन को मंच पर बुलाया गया। उसने कहा, अगर मैं आज यहाँ हूँ तो अपने किसान पिता की वजह से हूँ, जिसने सिखाया कि मेहनत कभी बेकार नहीं जाती। रामनाथ की आंखें भर आईं। उसने मिट्टी को देखा और मन ही मन कहा, किसान गरीब हो सकता है, लेकिन कमजोर नहीं। उस दिन गांव ने समझा कि किसान सिर्फ अन्नदाता नहीं, बल्कि उम्मीद का बीज बोने वाला होता है। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करो।